जैसा कि आपने कल वाली वीडियो में देखा होगा कि कैटी मोटू खो गए थे और हर जगह ढूंढने के बाद भी वो लोग कहीं नहीं मिले थे। लेकिन जब मैंने अपने घर के सारे कैमरे चेक किए तो मुझे ये लोग मेरे घर के बगल वाले घर में जाते हुए दिख रहे थे। बाकी ये घर खाली पड़ा है, इसमें कोई नहीं रहता है। और इसके आगे मैंने देखने की कोशिश की पर मुझको कुछ नहीं दिखा, इसीलिए मैं भी जल्दी से दौड़ के गया और देखो ये है वो घर। बाकी कैसे भी करके मैं इस घर के अंदर तो आ गया, पर यहाँ पर इतना ज्यादा अंधेरा था कि मुझको कुछ नहीं दिखाई दे रहा था। वैसे उसके बाद मैंने क्या देखा कि ये लोग तो यहीं पर बैठे हैं। तुम लोगों को कब से ढूंढ रहा हूँ, यहाँ पर क्या कर रहे हो तुम लोग? अरे यार, यहाँ पर एक चूहा है, उसके पीछे हम लोग सुबह से बैठे हैं, साला निकल ही नहीं रहा है। अबे कैटी, लगता है निकल आया।